नमस्कार दोस्तों, मैं बताने जा रहा हूँ आज जिनको रात को खर्राटे भरते हैं, जो लोग जो दूसरों को दुखी करते हैं सोने में, उनके लिए वीडियो बनाने जा रहा हूँ। क्योंकि मैंने जो पहले नींद के लिए वीडियो बनाई थी उसमें लोगों ने कुछ कमेंट करा था कि हमें खर्राटों के लिए बता दो, तो मैं उसके लिए बताने जा रहा हूँ। सिंपल सा एक थेरेपी है, वो आप कर देंगे। ठीक है। आप सबसे पहले यहाँ पे बिल्कुल बीच में लेफ्ट साइड को 12 बार खींचेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ठीक है। फिर यहाँ पे कर लेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8। 1 2 3 4 5 6 7 8। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8। 1 2 3 4 5 6 7 8। अब ये थेरेपी देनी है आपको, जो मैंने पूरी करी है। 12 बार इधर घिसाई करनी है, 12 बार इधर घिसाई करनी है, 12 बार इधर, 12 बार इधर। आपको ये नोट घिसना है 8 बार, 8 बार ये घिसना है, फिर दोबारा से सेम ऐसे ही करना है। अब ये कंप्लीट करने के बाद 1 मिनट का गैप देंगे, उसके बाद फिर दोबारा से करेंगे। कम से कम ये 5-6 बार आप थेरेपी देंगे एक टाइम, 1-1 मिनट का गैप करेंगे। ठीक है। आप हो सके तो दिन में 2 बार करिए, सुबह शाम में करिए ये, नहीं तो 1 बार तो करिए। धीरे धीरे आपके सारे के सारी जो खर्राटों की प्रॉब्लम है वो ठीक होती चलेगी। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को शेयर करिए।